મીડિયા સાથે પણ ખાસ વાતચીત કરી જેમાં ગુજરાત મુદ્દે તેમણે જણાવ્યું છે કે ગુજરાત સાથે મારે જૂનો નાતો છે મુંબઈ મારી ફિલ્મ માટે કર્મ ભૂમિ છે ગુજરાત મારા બિઝનેસ માટે મારી કર્મ ભૂમિ રહી છે અહીંની માટીમાંથી હું બિઝનેસ શીખ્યો છું ગુજરાતમાં અમારી સ્પોન્ડિમ યુનિવર્સિટી છે જે સારું કામ કરશે ગુજરાત ઇકોનોમીનું ગ્રોથ એન્જિન છે ગુજરાતમાં વિકાસની તકો ખૂબ છે વિદેશમાં આપણું સારું વર્ચસ્વ થઈ ગયું છે ગુજરાતમાં રોકાણ મુદ્દે ગુજરાતને ઇન્ટરનેશનલ પર કેવી રીતે વધુ સારી રીતે લઈ જઈ શકાય તે અંગે મુખ્યમંત્રી સાથે ચર્ચા કરી છે તો સોશિયલ ઇમ્પેક્ટ અને ઇકોનોમી માટે સ્પેશિયલ વિષય પર ભણાવવામાં આવે છે ગુજરાતની કંપનીઓને વિદેશ લઈ જવા માટે પણ પ્રયત્નો કરીશું જેમાં વાયબ્રન્ટમાં ભૂપેન્દ્ર પટેલ ઇન્વાઇટ કરશે તો જરૂર આવીશું અને બનશે તો ગુજરાતમાં પણ રોકાણ गुजरात इसीलिए ज्यादा आता हूँ क्योंकि इस मिट्टी ने मुझे बहुत कुछ सिखाया मेरे लिए मुंबई मेरी फिल्म के लिए कर्मी रही है गुजरात मेरी व्यवसाय के लिए कर्मी रही है इस मिट्टी से ही मैंने बिजनेस सीखा भाई में पार्टनरशिप कर करके उनसे मैंने बिजनेस कैसे करते हैं वो सीखा आज हम देश विदेश में बिजनेस करते हैं वो यहाँ आए थे क्योंकि हमारे यहाँ यूनिवर्सिटी भी है स्वर्णिंग कॉलोनी बहुत अच्छा काम कर रही है भाई अपने साथ में है सी एम साहब से मिलने आए थे विपिन दादा से उनको नमस्कार करने के लिए और ये कहने के लिए कि अब क्योंकि विदेश में एक अच्छा हमने वर्चस्व बना लिया है हम गुजरात को लेकर कैसे इंटरनेशनल टेक्नोलॉजीज कंपनी इंटरनेशनल फंड्स के साथ कैसे जुड़ सकते हैं गुजरात में क्या हम अच्छा ऐसा काम कर सकते हैं जिसमें धंधा भी हो और एट द सेम टाइम देश धर्म भी हो कि किस तरह से हम सोशल इम्पैक्ट फॉर प्रॉफिट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, हैं।, हैं। तो मार्गदर्शन मार मिला और भूपेंद्र दादा बहुत सिंपल इंसान है बहुत प्यार दिया मार्गदर्शन मिला हम धन्यवाद कर हैं थे डालेंगे जरूर क्योंकि डालेंगे इस मिट्टी से तो जैसे मैंने कहा कि ऋण है इस मिट्टी का गुजरात ने बहुत किया है गुजरातियों ने बहुत किया है बहुत प्यार दिया हमेशा इज्जत है तो यहाँ पे तो वैसे ही गुजरात मॉडल ऑफ इकोनॉमिक्स तो दुनिया के लिए एक मतलब वो क्या कहते हैं एग्जाम्पल है ये लोग उसे फॉलो करें विदेशों में पढ़ाया जाता है यूनिवर्सिटीजरा मॉडल ऑफ इकोनॉमिक यहाँ कौन धुम् नहीं करना चाहेगा कर रहे हैं और और भी यहाँ पे व्यवसाय बढ़ाएंगे और गुजरात के पार्टनर्स गुजरात की कंपनियों को भी हम विदेश लेकर ले ले जाके आज एक्सपेंशन करेंगे क्योंकि अब ये भारत की सेंचुरी है और प्रधानमंत्री जी ने इतना बढ़िया ब्रिज बिल्डिंग का काम किया है भारत की ब्रांड को इतना जबरदस्त स्ट्रॉन्ग किया है कि हम लोग जहाँ विदेश रहते हैं तो हमें उसका बहुत फायदा मिलता है और यही समय है कि भारत को भारतीय कंपनियों को भारतीय बिजनेसमैन को विदेश से जोड़कर एक्सपैंड करना चाहिए ग्लोबल करना चाहिए ची, जैसे चीन ने किया अगर ने होगा हो ही होगा और भूपेन्द्र हो, तो हम जरूर आएंगे जनक पटेल नेशनल गांधीनगर સમાચારો ના સતત અપડેટ મેળવવા માટે અમારી નેશન પ્લસ ન્યુઝ ની યુટ્યુબ ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરો બેલાયક દબાવો અને જોડાયેલા રહો ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામ અને ટ્વિટર પર